मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। कल हम क्या पढ़ रहे थे? कल हम पढ़ रहे थे साउंड ऑफ आई। क्या पढ़ रहे थे? साउंड ऑफ आई। क्या पढ़ रहे थे? पढ़ रहे थे साउंड ऑफ आई, जिसमें फोनिक साउंड किसका निकल रहा था? जिसमें फोनिक साउंड ई का निकल रहा था। किसका निकल रहा था? ई का निकल रहा था। जैसे जीप, लीप, फीग, नीप, लीप, पीग, फीस, कीड, हीड, डीप, जीप, बीन, टीन, बीग, डीग, बीन, लीड। किसका निकल रहा था साउंड? किसका निकल रहा था? फोनिक साउंड ई का निकल रहा था। किसका निकल रहा था? ई का निकल रहा था। तो जब हमें साउंड ऑफ आई के वर्ड्स को स्पीक करते हैं तो फोनिक साउंड किसका निकलता है? फोनिक साउंड ई का निकलता है। किसका निकलता है? ई। हिंदी ब्रांड, हिंदी ब्रांड ई का निकलता है। ओके, तो आपको क्या करना है? आपको अपने घर पे साउंड ऑफ आई के वर्ड्स को अच्छे से स्पीक करना है और इसमें फोनिक साउंड किसका निकलेगा? ई का निकलेगा। ओके, क्या करते हैं? हम क्या करते हैं? साउंड ऑफ आई, साउंड ऑफ आई वाले वर्ड्स को अपनी नोटबुक में अच्छे से राइट करते हैं। जो अपनी 4 लाइन की नोटबुक है उसमें अच्छे से राइट करना है और फिर इनको अच्छे से स्पीक करना है। क्या करना है? इनको अच्छे से स्पीक करोगे। जब आप इनको बार बार अच्छे से स्पीक करोगे तो आपको पता चल जाएगा इसमें फोनिक साउंड किसका आ रहा है। तो साउंड ऑफ आई में फोनिक साउंड किसका आता है? इसमें फोनिक साउंड ई का आता है। किसका आता है? ई का आता है। जैसे हमें आई में एन को ऐड करेंगे। किसको करेंगे? एन, इन, इन। इसका फोनिक साउंड क्या होता है? न होता है। क्या होता है? न होता है। तो ये क्या हो गया? इन हो गया। जैसे ही हम इनके वर्ड्स स्पीक करेंगे, राइट करेंगे और स्पीक करेंगे, BIN, बिन, BIN, बिन। तो फोनिक साउंड किसका आ रहा है? ई का आ रहा है। बिन, TIN, TIN, तिन, TIN, तिन, WIN, विन, WIN, विन, SIN, सिन, SIN, सिन, PIN, PIN, पिन, PIN, पिन। ओके, जैसे हमें इसमें टी को राइट करेंगे। किसको राइट करेंगे? टी को राइट करेंगे, जिसका फोनिक साउंड क्या होता है? ट होता है। क्या होता है? ट होता है। तो ये क्या हो गया? इट हो गया। क्या हो गया? इट हो गया। ऐसे हम इनके वर्ड्स राइट करेंगे। SIT, सिट, SIT, सिट। तो इसमें फोनिक साउंड किसका आ रहा है? ई का आ रहा है। जैसे सिट, PIT, पिट्टे, PIT, पिट्टे, HIT, हिट्टे, HIT, हिट्टे, FIT, फिट्टे, FIT, फिट्टे, BIT, बिट्टे, BIT, बिट्टे। ओके, जैसे हम इसमें पी को ऐड करेंगे, जिसका फोनिक साउंड क्या होता है? पै होता है। क्या होता है? पै होता है। तो ये क्या हो गया? इप हो गया। क्या हो गया? इप हो गया। तो इनके वर्ड्स राइट करेंगे। ZIP, जिप,
SIP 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 HIP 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 DIP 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 DIP। ये क्या है? ये साउंड ऑफ आई के वर्ड्स हैं। क्या है? साउंड ऑफ आई के वर्ड्स हैं। ओके, तो आपको क्या करना है? आपको इनको अपनी नोटबुक में अच्छे से राइट करना है और इनको बार बार क्या करना है? जो आपके पास ऐसी 4 लाइन की नोटबुक में उसमें ऐसे राइट करना है और इनको अच्छे से स्पीक करना है। क्या करना है? स्पीक करना है। तो इसका फोनिक साउंड क्या है? इसका फोनिक साउंड ई है। जब आप इनको बार बार स्पीक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका फोनिक साउंड क्या आ रहा है। इसका फोनिक साउंड क्या आ रहा है। ओके, तो आप क्या करोगे? इनको अच्छे से अपनी नोटबुक में ऐसे राइट करोगे। फोनिक साउंड ऑफ आई के वर्ड्स को राइट करोगे, फिर इनको बार बार अच्छे से क्या करोगे? स्पीक करोगे। ओके बच्चों, आज आपको यही करना है। इनको अच्छे से राइट करना है 4 लाइन की नोटबुक में और इनको अच्छे से स्पीक करना है। क्या करना है? अच्छे से स्पीक करना है। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल हम पढ़ेंगे नया टॉपिक। ओके, थैंक यू बच्चों।